इस कहानी को एक बार जरूर सुनना, बहुत ही मुश्किल से मिली है। अमन हर रोज ऑफिस से आते ही गुस्से में माँ से कहता, माँ एक ही बात कितनी बार समझाऊं, मेरे कमरे में मत आया करो। माँ बस मुस्कुराकर बाहर निकल जाती। हर रात वो अमन की थाली में खाना परोसती, लेकिन खुद बिना खाए सो जाती। समय बीता। अमन बड़े शहर में नौकरी करने चला गया। अब माँ रोज दरवाजे की तरफ देखती, शायद आज मेरा बेटा आए। लेकिन एक दिन फोन आया, आपकी माँ अब नहीं रही। अमन दौड़ा घर पहुंचा। माँ की तस्वीर के आगे वही थाली रखी थी, सादा दाल चावल और 2 रोटी, एक छोटा सा नोट भी। बेटा अगर भूख लगे तो खाना खा लेना, पता नहीं अगली बार कब बना पाऊं। अमन की आंखें भर आईं। वो थाली उठाई और बिना कुछ बोले सब कुछ खा गया, क्योंकि अब माँ की नाराजगी भी नहीं रहेगी और न ही वो थाली। और हाँ दोस्त, सेलिब्रिटी को तो सब लाइक करते हैं। देखते हैं कौन अपने माँ के लिए वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करते हैं।